दोस्तों देखिए, आज मैं जो है जड़ी बूटियों का काढ़ा बनाने जा रहा हूँ। इसमें जो है हरी सौंफ है, इसमें जो है पीपरा मूल है, ये देखिए छोटी इलायची है, ये आपकी जो है काली लौंग है, गोखरू है, पुनः नरवा की जड़ है। इसमें दोस्तों देखिए दालचीनी के टुकड़े हैं और ये जो है काली मिर्च को मैंने कूट लिया है। तो देखिए मेरा पानी जो है गर्म हो रहा है। इसमें हमने जो है पुदीने के पत्ते और गुलाब के पत्ते की पंखुड़ियाँ डाल दी हैं। इसमें सारा हम डाल देंगे। अब ये काढ़ा जो तैयार हो जाएगा पक कर के, देखिए दोस्तों ये बहुत ही अद्भुत काढ़ा है। ये